आज मैं आपके सामने एक कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ, जिसका शीर्षक है पानी। मैं बहता पानी हूँ, इस पृथ्वी की वाणी। मेरे भी कई रूप हैं, मुझे भी प्यार की भूख है। तुम्हारे शरीर को चलाने वाली पांच तत्वों में से एक हूँ मैं। कहीं मैं समुद्र हूँ तो कहीं सागर, कहीं मैं तालाब हूँ तो कहीं किसी नाली का बहता हुआ पानी। कितने भी रूप बदल जाए मेरे, पर हर रूप में हूँ मैं एक खुली कहानी। हर जगह तुम्हारे साथ चलती हूँ मैं, जहाँ भी तुम जाते हो। सूरज की किरणें भी पहुँचती नहीं जहाँ, वहाँ भी तुम मुझे पाते हो। मेरे बिना तुम जी नहीं सकते, इस बात को मानते नहीं, और बेवजह भांति वक्त अनजान बन जाते हो, जैसे कि कुछ जानते ही नहीं। क्यों एक सागर को सैलाब बनाना चाहते हो तुम, और इस तरह कुदरत की इस रचना को क्या जिताना चाहते हो तुम। यही कि तुम महान हो और मुझको पीकर करते मुझ पर दान हो। अगर तुम्हारी यही सोच है तो वास्तविकता से तुम अनजान हो, इसीलिए ऐसा मत सोचो और इस तरह मेरी सुंदरता को मत खर्चो। जानते हो तुम करते हो जिसकी भक्ति, वास्तव में मैं हूँ उसकी शक्ति। कष्ट उठाकर कैलाश पर्वत पर जिसकी पूजा करने जाते हो तुम, उन्हीं की जटा से बहती हुई गंगा बनकर धरती पर मुझे पाते हो तुम। भगवान ने हम सबको अलग अलग गुणों के साथ बनाया है, सब एक दूसरे पर निर्भर रहे, इसी तरह रचाई उन्होंने माया है। मैं भी तुम्हारी तरह उस माया का हूँ एक हिस्सा, ना कि समझो मुझे प्यारे, बहती हुई नाली का एक बेजान किस्सा। धन्यवाद।